यमराज, मैं मरना नहीं चाहता। तेरा क्रेडिट तो खराब हो चुका है। तू घर खरीद नहीं सकता, नई गाड़ी ले नहीं सकता, तुझे साइकिल का फटा हुआ टायर भी नहीं मिलेगा। तू इस धरती पर रह के क्या करेगा? चल मेरे साथ। मगर मैंने पहले ही ज़ाइनो क्रेडिट रिपेयर को कॉल करके अपना क्रेडिट ठीक करवाया था। और अगर तुम्हें अपना क्रेडिट ठीक करवाना है तो आज ही कॉल करो। Zyno Credit Repair. Call 1-800-400 Zyno or log on to zynocreditrepair.com. अपना फ्यूचर रिपेयर करो।